श्वास को अंदर भरना है और उसके बाद श्वास छोड़ने की प्रक्रिया को करना है। कपालभाति में हम सिर्फ श्वास छोड़ने की प्रक्रिया को करते हैं। एक बार श्वास अंदर भरने के बाद हम शुरुआती समय में 50 बार श्वास छोड़ने की प्रक्रिया को करेंगे। इस प्रक्रिया को हम 3 बार या 4 बार रिपीटेशन कर सकते हैं। उसके बाद हम इस रिपीटेशन को बढ़ा सकते हैं। जैसे कि एक बार श्वास अंदर भरने के बाद 100 टाइम्स श्वास छोड़ने की प्रक्रिया करेंगे। इसके बाद आपका जैसे जैसे कैपेसिटी आपका बढ़ता जाएगा, आप उस तरह से अपना श्वास छोड़ने की प्रक्रिया को आप बढ़ा सकते हैं। और कपालभाति आप 10 से 15 मिनट 20 मिनट तक भी आप कर सकते हैं, जिससे कि आपको बहुत ही लाभ मिलेगा। तो चलिए हम कपालभाति प्राणायाम करते हैं। अपने बैकबोन को सीधी करते हुए हाथ घुटने के पास, और इस प्राणायाम को करने के लिए अगर आप अपनी आँख को बंद करके भी आप कर सकते हैं और आँख खुला रखकर भी आप कर सकते हैं, आपकी जैसी इच्छा। तो चलिए हम इसका अभ्यास करते हैं। श्वास अंदर भरेंगे, इस तरह से एक बार श्वास भरने के बाद हमें 40 बार श्वास छोड़ने की प्रक्रिया को करना है। ध्यान रहे, बहुत लोग इस कपालभाति को करने के समय अपने कंधे को बहुत ज्यादा हिलाते हैं। जैसे इस तरह से आप देखिए, ये बिल्कुल ही गलत है। आपको अपने कंधे को बिल्कुल शांत रखना है और इस प्राणायाम को करने समय अपना पूरा ध्यान आप श्वास छोड़ने की प्रक्रिया में आपका रहेगा। आपका ध्यान पेट के ऊपर नहीं होगा, क्योंकि पेट ऑटोमेटिक आपका बाहर और अंदर की तरफ जाएगा श्वास छोड़ने और लेने के क्रम में। तो एक बार फिर से इस प्राणायाम को देखते हैं कि कैसे करते हैं। तो इस कपालभाति प्राणायाम को करने से हमारा जो माइंड है वो बिल्कुल एक्टिव हो जाता है और हम किसी भी काम को बहुत एक्टिवली कर सकते हैं। इसलिए इस प्राणायाम को हमें सुबह में ही करना चाहिए, ताकि हम दिन भर अपने आप को एक्टिव रख सकें। और अगर इस प्राणायाम को अगर रात में अगर करते हैं तो हमारा माइंड एक्टिव हो जाएगा और नींद आने में हमें परेशानी होगी, नींद नहीं आएगी। इसलिए इस प्राणायाम को हमें सुबह ही करना चाहिए। इस प्राणायाम के करने से हमारा कब्ज या हमारे जो पेट में जो फैट्स जो जमा हो जाते हैं वो भी कम हो सकता है, बशर्ते कि आप इस प्राणायाम को करें। अब इस क्रम में हम तीसरा प्राणायाम करेंगे, जिसका नाम है अनुलोम विलोम। अनुलोम विलोम करने के लिए हमें पद्मासन या सुखासन करना है और अपने हाथ को सीधे रखना है, बैकबोन बिल्कुल सीधा। और इस प्राणायाम को करने के लिए सबसे पहले अपने नाक से एक नॉस्ट्रिल को बंद करना है और दूसरे नॉस्ट्रिल से हमें श्वास अंदर भरना है। उसके बाद कुछ देर रोकना है और फिर इसे बंद करके दूसरे नॉस्ट्रिल से हमें श्वास को बाहर निकालना है। उसके बाद फिर से हमें इनहेल मतलब श्वास को अंदर भरना है, फिर दूसरे नॉस्ट्रिल से निकालना है। इस प्रक्रिया को हम कम से कम 10 बार, 50 बार, 20 बार आप